Fantastic. That's only a glimpse of all the madness. No, it's going to be insane once this show starts off, Ajit. And you know what? You're going to be a part of it. I'm going to be right there, sitting on my stool and watching all this action unfold in front of my eyes. All the wraparound shows that you've seen,
and what he's been bringing to you for 10 years is about to change this Saturday onwards. It certainly is. I'm looking forward to it. Got a stellar star cast. They're all waiting in the wings to come out here and meet each and every one of you. They're all ready and raring to go. I can assure you, your weekends are not going to be the same. They're going to be hilarious, filled with laughs. And uske saath saath maza bhi bahut aayega. Yeah, and the good thing is, while you're getting entertained, you'll keep getting updates on the toss and what's happening in the match, because Sami does that best, but with a twist. Then, as the match starts at 8 p.m., while a lot of you will want to watch the match on Jio itself, we are going to give you a chance to watch and get entertained and win some, lots of prizes. So the entertainment continues once the game starts as well. Absolutely. So we are launching a game called Jio Play Along. Yeah. And in that, the one of the prizes is a house in Bombay. Whoa. There are lots of cars at stake, and I think lots of crores worth of prizes are going to come your way for doing what you do best, which is all of you have a point of view. Agle over mein kya hoga? So Jio Play Along is your chance to put your knowledge to test, or intuition, or experience to test. And in the bargain, while sitting on your couch, you can, or in the train, you can win lots of prizes. Fantastic. And that's at 8 p.m. through the match. And when the match goes for an innings break, you'll come back to Sameer and team. You'll go back to Play Along, and then you'll come back to Sameer and team. So we're pretty much going to keep you there through with MyGeo from 7:30 to almost till about 11:45. And here is the big thing, right? Traditionally, most subscribers would offer that to only their subscribers, right? This entire programming around cricket on Jio is going to be available on MyGeo, which is currently for the last 6 months the most downloaded app. And MyGeo for this period on a trial basis is available to obviously Jio subscribers, but to the non-Jio subscribers too. Fantastic. Fantastic. Should we have a look at the promo of this and see exactly what they can expect? Yes. So what I would like to show you is a bit of the play along promo, and okay, then we'll talk a bit more. All right. Let's have a look. अरे ये क्या कर रहे हो? सिर्फ ऐड क्यों देख रहे हो? फोन पे खेलो और करोड़ों जीतो. Download कीजिए My Jio app और खेलिए Jio Cricket Play Along. That's exciting. Sitting at home, guess करते रहिए मैच पे क्या होने वाला है. सबका ओपिनियन होता है. दादी का होता है, नानी का होता है, बच्चों को होता है, अंकल आंटी का होता है. इस बार गेस करके अगर जीत गए तो आपने कहा बड़े बड़े नाम मिल सकते हैं. घर बैठे बैठे. Absolutely. And last of all, from all of us at the Jio family, it's an invitation for all of you that this cricket season, whether you're on Jio or not, come and be with Jio and experience the difference. Jio apni zindagi hamare saath. Thank you so much. Thank you so much. And I think professor is knocking, so I think Ji, I should aisa lag raha hai mujhe. Bilkul. Thank you so much, Ajit. Round of applause for Ajit bhai. Yahan par aaye hain. He's turned it around in a month's time. The man who's gotten all this put together. It's a big team that's operating. और सही कहा उन्होंने, हमारे जो अगले गेस्ट हैं यहां पर बहुत कमाल के इंसान हैं. अब ऐसा है कि जियो ने एक ऑल इंडिया कॉन्टेस्ट रन किया. दे वेंट फ्रॉम सिटी टू सिटी, फ्रॉम पिलर टू पोस्ट, कुछ ऐसे शख्स को मिलने के लिए जो क्रिकेट के इतने बड़े फैनेट हैं, जो हु लव द स्पोर्ट ऑफ क्रिकेट, जो उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं, जो क्रिकेट के हर एक सवाल को जानते हैं, उसकी हिस्ट्री को जानते हैं. From the day the cricket ball was invented, tab se aaj tak is ball ke saath kya kya hua hai, this man knows it all. He is a professor, a wisdom cricketer himself. So much wisdom in his head. Let's welcome the man jinko mauka mila hai yahan par as a common man to come and sit on this panel along with the experts, giving us his lowdown is on what we can expect from the games. The professor in the house, Professor L. W. LDW, how's hey, it going? How are you doing? Hello. Hello. I just take a class quick and come back. You will do what, sir? Taking class is my university academy. You have a class here? Yes. Just quick class I take and come back. Oh, okay, here, sir. Okay, sir. Look at guys, that. Look at that, sir. Man on the job. Aate hi seedha class padhane. Bhai, ise kehte hain professor. Kya baat hai? Apne farz se aadmi ko nahi hilna chahiye. Mera kaam hai padhai ka, padhane ka. Wo main pehle karunga cricket ke bare mein. Uske baad aap pe aata hu. Theek hai? Ji, ji. Welcome, everyone. You also want to study with me? जोर से बोलो. हाँ, जगराता चल रहा है ना. जय माता दी. अच्छा चलिए आपसे मैं पढ़ाई की बात करूँ. हेलो हेलो सर. कोई गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग नहीं करना होता टीचर को? गुड मॉर्निंग सर. गुड मॉर्निंग है. गुड इवनिंग सर. गुड इवनिंग है. अच्छा चलिए क्रिकेट की पढ़ाई शुरू करते हैं.
बहुत अच्छे कपड़े पहने हैं. ओके, देखिए ये आप ध्यान से देखिए. पहले आपको दिखाई दे रहा है? जी सर. ये है बी फॉर बैट. पर सर ये तो बॉल है. खड़ी हो जाओ. आउट आउट. अपने टीचर से छुपा कर लाती हो. हाँ, तो इसे कहते हैं बी फॉर बॉल. लेकिन सर उस लड़की ने भी तो यही कहा था, फिर भी आपने उसे निकाल दिया. समझदार बनना चाहिए. आउट आउट. खड़ा हो जाए. आउट आउट. क्लास खत्म. चलिए आप भी चलिए. या तो कुछ पढ़ाया नहीं अभी तक तू. चलो वहाँ बन के मुर्गा बनो. पनीर बनो. सॉरी पनीर बनो तू. लेकिन सर मुर्गा बनते हैं. मैं वेजिटेरियन हूँ, मेरे को भी याद आया. ठीक है, मैं यहाँ जाने के लिए कह रहा हूँ, तू वहाँ जा रहा है. अच्छा एग्जिट तेरी उधर है. ओह बहुत ज़्यादा पढ़ा पढ़ा के ना मेरा. ये किधर देख रहे हैं आप भाई साहब? इनकी आंखों में डेले नहीं है, वो काले काले वाले ना. हेलो हेलो प्रोफेसर LBW. हेलो, बहुत बहुत स्वागत है आपका यहाँ पर. बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलके. अच्छा जी. कितना मतलब बड़ा, कितना कितना बड़ा सर? मेरे ख्याल से क्वांटिफाई नहीं कर सकते. इतना इतना ज्यादा अच्छा लग रहा है मुझे. हेलो एवरीबॉडी, माई सेल्फ रिस्पेक्टेड प्रोफेसर LBW जी, एंड आई एम हियर टू मीट यू. एंड काफ़ी अरसे में हम लोग मिलते रहे हैं, पर बहुत अरसे बाद आज काम की बात करेंगे पहली बारी. सो हाँ जी. सो मैं आया हुआ हूँ यहाँ पे. और समीर जी, आप कैसे? सॉरी समीर जी नहीं, समीर जियो. क्यों जी नहीं कहूँगा, किसी और का प्रमोशन क्यों कर रहा है? बात तो सही है, बात सही है. जियो पे आ रहा प्रोग्राम तो. वेल डन. ग्रेट ग्रेट सर. अलोंग विद द इंटेलिजेंट माइंड, ग्रेट सेंस ऑफ ह्यूमर एज वेल फॉर प्रोफेसर LBW. सर पर ये एकेडमी, ये क्रिकेट से प्यार, ये लव, ये इमोशन, नाम ही LBW, कहाँ से शुरुआत हुई? हमारे खानदान में ही क्रिकेट चलता रहा. अच्छा अच्छा, खानदान से ही है. मेरे फादर ने 1947 के मैच में अपनी जान दी थी. मतलब जान जान क्यों दी थी सर? गली में खेल रहे थे जी, नदी में बॉल गई जी. नदी में बॉल गई तो वो फिर मगरमच्छ ने कैच कर ली. मगरमच्छ का क्या, बॉल पकड़ के ना दोबारा क्रिकेटर की तरह से उछालते नहीं है, तो फिर वो चले गए. मेरे दादाजी, उनको तो क्रिकेट से बहुत प्यार था. अच्छा. हाँ, क्रिकेट के पीछे पागल थे वो. ओके ओके. वो चाहते थे कि मैं क्रिकेटर बनूं. अच्छा, चाहते थे ऐसा. हाँ, तो क्यों नहीं बने फिर आप? वो प्यार तो उनको हेमा मालिनी से भी था. इसका मतलब ये तो नहीं मैं धर्मेंद्र बन जाऊं. हाँ, बात तो सही है. हाँ, बात सही है सर. उनके पागल आदमी थे. जी जी. टेढ़े थे वो, उनको अगल नहीं थी. जी जी जी. उनकी बात क्यों सुननी? नहीं नहीं, उनकी बात नहीं सुननी. पर प्रोफेसर साहब, आपकी बात हम सुनेंगे यहाँ पर. हम आपकी बात सुनेंगे यहाँ पर जब आप बैठेंगे. आपको पूरे देश में से चुना गया है इस मंच पे आने के लिए. प्रोफेसर LBW, इनके लिए थोड़ी ताली बढ़ सकती है हमारे प्रोफेसर LBW के लिए जो यहाँ पर आए हैं हमारे साथ. ये तो शुक्र है मोबाइल फोन आ गया, इनकी उंगलियाँ बिजी हो गई. जी, पहले तो नाक में उंगलियाँ घुसेड़ घुसेड़ के नाक की ऐसी तैसी कर रखी लोगों ने ना. उन्होंने खास तौर से ले काफी लोगों ने. अच्छा, काफी लोगों ने. अच्छा, ये ताली मारेंगे भी कैसे ना, इनके मोबाइल की स्क्रीन टूट जाएगी. लेकिन सर अभी जो शख्स यहाँ पर आने वाले हैं उनको देखकर तो तालियां बजेंगे ही. हाँ जी, क्योंकि ये एक ऐसे शख्स हैं. हाँ जी, बहुत लोगों के हीरो हैं. मेरे तो ऑल टाइम हीरो हैं. आई ग्रू अप वॉचिंग हिम, द लेजेंड ऑफ द गेम ऑफ क्रिकेट. 1983 वर्ल्ड कप कोई नहीं भूल सकता. जहां पर ये आते हैं वहां पर बस शोर मच जाता है. लेडीज एंड जेंटलमैन, वेरी वेरी हैप्पी, वेरी वेरी प्राउड टू बी वेलकमिंग द लेजेंड हिमसेल्फ, Mr. Kapil Dev on our show. Kapil ji, Kapil ji, aaj to main aapse sorry bol ke rahunga. ठीक है कपिल जी. गुड टू सी यू सर. ग्रेट टू सी यू कपिल पाजी. वेलकम टू द शो. वेलकम टू द शो. जोरदार ताली बाजी फिर से कपिल देव के लिए यार. सर प्लीज सिट डाउन, प्लीज सिट डाउन सर. आइए बैठिए बैठिए. कपिल जी मुझे आपसे सॉरी बोलनी है. आपने जो 1983 का हमारे इंडिया के लिए वर्ल्ड कप लेके आए उसके लिए पहले बहुत बहुत थैंक यू. बट जिम्बाब्वे के खिलाफ आपने एक पारी खेली थी, 175 रन मारे थे आपने, उसकी रिकॉर्डिंग नहीं मिली कभी, वीडियो रिकॉर्डिंग. I want to confess, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग मैं कर रहा था, मैं कैमरे पे था, मैं बटन स्विच ऑन करना भूल गया था. आई एम सॉरी. मेरे को लेकिन मेरी आंखों में याद है, मेरे को अच्छे से याद है. थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए, अब याद है तो बताइए फिर. वो दूसरी बातें करते हैं. आइए बैठिए. ओके, जैसे आप बोलो. यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर आइए. थोड़ा पास रहते हैं आप. ये कपिल सर यहाँ पर आ जाइए पास में. ये अच्छा है, बहुत अच्छा है ना, कम्फर्टेबल है.
इस पे आप अल्टीमेट स्टूल टेस्ट दे सकते हैं, लेके जा सकते आप। हाँ जी, ये घर नहीं लेके जा सकते आप। हाँ तो घर तो यहाँ लेके आ सकते हैं। हाँ, घर ला सकते। सर अगले दो महीनों के लिए घर यही रहेगा। ये मेरा इतना नीचे क्यों रखा हुआ है सर? आप ग्राउंडेड हैं। ओ, शिफ्ट हो जाता है। हाँ जी, शिफ्ट हो जाता है सर। अच्छा, नीचे लीवर लगा हुआ है जी। आपका वेट ज्यादा है ना तो ऊपर नीचे। इस पे आपको सर स्टूल टेस्ट देना पड़ेगा अल्टीमेट जी। नॉट रियली, नॉट लिटरली। सर ग्रेट टू हैव यू ऑन द शो। बहुत ही अच्छा लगा हमें कि आप यहाँ पर आए हैं। टेल अस योर एक्सपेक्टेशन सर। पहले टूर्नामेंट की बात करते हैं। 11वां सीजन दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेटिंग टूर्नामेंट का, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप? हाउ एक्साइटेड आर यू? पहले तो नमस्कार, बहुत अच्छा लगा आप सबके बीच में आकर। बहुत कम मौका मिलता है ऐसी जगह पर, ऐसी स्टेज पर आकर, लेकिन अच्छा लगा। और प्रोफेसर साहब के साथ थोड़ा बहुत क्रिकेट की नॉलेज जब कम होती है तो कुछ लोगों के साथ मिलजुल कर अगर और मिल जाए करेक्ट तो बहुत अच्छा लगता है। वैसे 11वां साल है, बड़ा अच्छा लगा। सिर्फ एक ही चीज़ चाहता हूँ कि जो हर सीज़न एक चीज़ देखना चाहता हूँ कि नए युवा जो हैं वो आ रहे हैं और किस तरह का टैलेंट लेके आ रहे हैं। बस ये आंखों में, जो कर चुके हैं उनका सबको मालूम है, लेकिन जो नए लड़के हैं क्या उनमें वो स्पार्क है, क्या उनमें वो जोश है, क्या उनमें वो एबिलिटी है, बस यही देखना सबसे बड़ी बात होती है। और इंटरेस्टिंग भी रहेगा सर, काफ़ी अदला बदली भी हुई है टीम्स के बीच में, नए खिलाड़ी आए हैं, तो लॉट्स टू चीयर अबाउट। आर टीम, दुनिया के सबसे बड़े खिलाड़ी ज्वाइनिंग हैंड्स विद इंडियाज फाइनेस्ट टैलेंट। बहुत ही लंबा सफर है, इट्स गोना बी अ ग्रेट समर। बिल्कुल, और होना भी चाहिए। जब फेस्टिवल है तो पूरा आप पता नहीं कैसे दौड़ से निकल के आते हैं, इतने मुश्किल समय होता है, तो थोड़ा समय जब मिलता है आपको खुश होने का, तब पूरा होना चाहिए। वैसे भी प्रोफेसर साहब के साथ है। आपको क्रिकेट के बारे में क्या पता है? बस कभी घमंड नहीं किया, बाकी सब कुछ किया है, काफ़ी कुछ क्लियर है जी। हाँ जी, आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं अगर आपको, अगर देखिए आप हैं क्रिकेट लेजेंड। अब आपसे तो मैं बहस कर नहीं सकता, पर आपको अगर चाहते हैं आप कुछ पूछना तो पूछिए। अब नहीं, आपसे पूछना चाहता हूँ, ये जो क्रिकेट में होता है जी, वो बाउंड्री के बाहर जब छह रन जब हो जाते हैं, हाँ। छक्का थोड़ा अच्छा नहीं लगता जी, अच्छा वर्ड नहीं। तो सिर्फ छः रन ही क्यों होते हैं? हाँ जी, छः रन क्यों? अब मोटरसाइकिल तो दे नहीं सकते ना जी, तो छः रन ही दे देते हैं। क्या होता है कि अब अंपायर देता है जी, अंपायर बेचारा वो छः रन दे रहा है जिसके पास खुद कुर्सी नहीं है बैठने के लिए, तो वो छः रन दे रहा है। आप इससे ज़्यादा उम्मीद ना करो, इसे एक आदमी से दे रहा, छः भी बहुत है आदमी इसमें। अच्छा, One second, you're supposed to be our eyes and ears. ये कहाँ पे बैठे हैं आप लोग? ये क्या हो रहा है यहाँ पर? You can see because of this man. We're asking where is the ticket? अरे वो मैच का टिकट था। अरे हम कल बारी में टिकट कटी है, चुनाव लड़ने वाले हैं यार, इलेक्शन 2022 का। How can you give this job, man? This man is totally wrong. He is mental man. Yeah. He is not working anything work so far. Thank you. सोफा, यार सोफा बहुत अच्छा होता है, देखिए क्या है ना, सोफा के साथ पूरा सेट होना चाहिए। मान लो चार आदमी आगे, दो आदमी खड़े रहेंगे तो कैसा अच्छा लगेगा। सोफा सोफा, यू हैव नॉट वर्क सोफा, बार-बार सोफा ला रहे हैं 10 बाय 10 सोफा खुली है। अच्छा हमें बताओ, इस पिच पे बैटिंग करना मुश्किल है आसान है, क्या है? देखिए मुश्किल तो नहीं है, डिफिकल्ट हो सकता है, बहुत डिफिकल्ट। इट्स द सेम थिंग, आई विल टेल यू, दिस पिच इज वेरी गुड फॉर बैटिंग एंड even we can say both the team are very firm and especially Rohit Sharma party mein ac zyada acha rehta hai, cooler mein baar baar kaun pani dalega, hai ki nahi, balti mein baar baar pani dalo khatam ho jata hai. If you allow me, I want to press his neck. No, sir, I want to press both of your necks right now. It is impossible.
evening. It is evening. You? Yeah, yes, sir. Tell me what is the ground status right now. So, while they continue talking out there, Duckworth and Useless, they will carry on doing their bit. Hamare bahut hi jandar se hamare commentators hain. जो होपफुली ऐसा है कि पहले मैच तक स्टेडियम के अंदर घुस ही जाएं और हमें एक्चुअली बता दें कि मैच पे क्या हो रहा है. बट नाउ यू मेट ऑल ऑफ अस आउट हियर, लेट्स गेट द मैन ऑफ द मोमेंट बैक आउट हियर, मिस्टर अजीत ठाकुर, टॉक अस थ्रू व्हाट वी कैन एक्सपेक्ट. वी मेट द स्टार कास्ट, राउंड ऑफ अप्लॉज़ फॉर वंस अगेन मिस्टर अजीत ठाकुर. भागो, असली बॉल है यार, टूट जाएगी. मैं वही नीचे मारी. अच्छा, इसके घुटना टूटना चाहिए. हाँ, राइट के लेफ्ट. समीर, थैंक यू फॉर सेविंग द डे. होपफुली स्टेडियम पहुंच जाना यार. पहुंच जाएंगे ना. ओके, सो नथिंग मोर टू से. आई थिंक फॉर ऑल ऑफ यू द इनविटेशन इज ओपन फ्रॉम 7:30 PM ऑन 7th. प्लीज डाउनलोड माई जियो इफ यू हैव इट, देन जस्ट गो ऑन टू माई जियो. If you don't, download and just be with the Jio family through this period of the cricketing season. I wanted to thank a lot of people. Sameer, to start with you, thank you because you're going to anchor us through along with the two lovely ladies on my left. Thank you so much and all the best. Thank you. Sir, it's a privilege. I was not nervous walking up the first time, but seeing you here, absolutely, it's a privilege. Thank you so much. And I think you're going to match some of the funny bones to your right, from whatever little I saw. The only thing, meri team mein bahut aise khiladi the, jinko handle karna padta tha. So I know I can handle it. So we'll leave that for 7th for you to reveal all of that. And the only time I'm going to thank you, Professor, as Sunil, thank you. You've taken up a big challenge between all of you. I think it'll be a rocking show. But Sameer, all of this wouldn't have been possible without a lot of other people behind the show. I wanted to thank everybody from the Jio team, especially the PR and social media team today, who have really made it happen. My team at the Reliance in our studio, some of them are behind in the PCR. Thank you, all of you. The guys in the PCR who've been telling us what not to do today. And definitely a big show like this needs more than one producer, right? So this show is produced by actually 3 people. First, I'd like to call my long-time partner in crime, Ranjit Thakur from Frames. Oh, Cheetah. Ranjit here. The wonderfully hard-working people from Grey Matter. If Chandru, Payal, are you guys here? Can you come on stage? And last but not the least, 2 young girls who set up a company called Little Frodo. I still don't understand why. Who've really made this show happen. And if you like the comedy, compliment them. If you don't like it, throw the ball at them. And that's Neeti and Preeti. Can we have you on stage? No, you have to come on stage. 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 Sisters of Doom. Both of you. Neeti, come on. Come. And I would like to call back Professor's family, wherever they are. Duckworth Lewis, tum wahi pe rehna. But everybody else from the family of Professor LBW, please come on stage for a photo opportunity. Is it okay if you call the cheerleaders back? You won't hit them again. Sugandha. No? You won't hit them this time. Sameer, clearly you were the cheerleaders. Yeah, I really enjoyed them. So guys, we leave for you to get this photo up, and all of them are available for you to interact with them. So we'll not do a Q&A on stage. बट जितने सवाल हैं आप रखिए, सब हैं यहाँ पे. और फाइनली समीर से पूछ लेना, उसको पूरा पता है शो के बारे में. नोबडी कैन आंसर, समीर विल आंसर. एट जेड. आई विल मूव टू द साइड सर, यू शुड बी द सेंटर. Okay, come. There they are. I was joking. Okay, thank you for those pictures, guys. Thank you so much. Before we leave you, there's a
We want you to have a look at the AV screen once again. A bahut hi badhiya sa teaser aapko dikhayenge. What you can expect, look forward on the 7th evening. Have a look at this. Have a look at this. And while you see that, a big thank you to all our friends from the media for turning up here. Stay with us. You can interact with all of these guys. Thank you so much for coming and bearing with us for the delay. बैटरी मुझे दे दो, मेरा सीरियल आने वाला है। Give it to me. प्रोफेसर मुझे रिमोट दे दो, मेरा मैच देखना बहुत जरूरी है। मैच? ये भी ठीक लग रहा है। 70 मिनट में तुम्हारे पास। सर आपने फिर से ये डायलॉग बोल दिया। सर कभी कभी आपका डायलॉग हमसे बर्दाश्त नहीं होता। कौन कम वक्त बर्दाश्त करने के लिए डायलॉग बोलता है? इसमें क्या क्या है वो पहचानने का? ये तो किसी धोखेबाज की थाली है। खेल के तरह यू गो स्टेज अच्छा टेक लेफ्ट अच्छा अगेन लेफ्ट अच्छा अगेन लेफ्ट अच्छा कम डाउन दिस इज गेल। मैं धोनी से मिलने आया, धोनी मिल गया। आप मुझसे मिलने आएंगे तो मैं ही मिलूंगा। ओके आप मेरे से मिलने आओ, मैं आपको नहीं मिलूंगा। मैं पिछले दरवाजे से निकल जाता हूँ। जानू तो शाम को जल्दी आ जाओगे, डिनर प्लान कर लो। जल्दी कैसे आ सकता हूँ बेबी, तुम इतने अच्छे बैट्समैन हो। अरे थोड़ा फास्ट फास्ट खेल के मैच जल्दी खत्म कर लेना ना। और वैसे भी एक बात बताओ, तुम्हें अकेले इतने रन क्यों बनाने? बाकी सारे प्लेयर्स भी तो पैसे लेते हैं ना। ये लीजिए डॉक्टर का फोन लगाइए। काफी करे मैं फोन। आप दोनों को पुराने लगे तो मेरा एक दोस्त है, उसके साथ आप एक फोटो खिंचवा लो। ये कौन है? ये इकबाल। मैं नहीं हंसूंगा। क्यों? मैं सिंधु साहब लगता हूँ फिर। आपकी क्या सेवा कर सकती हूँ? गुनगुने तेल से मालिश हो जाए तो मजा आ जाए। जरा इसे चखे बताइए कैसे बनाए। अच्छा नहीं है क्या? वही तो क्या है ना, तुम पनीर भी बनाती है तो वो ऐसा लगता है बनाने के बाद जैसे करेला बनाओ। ये फिल्म नहीं, मैच मैच। यहाँ हारने पर पार कर दिए जाते हैं, इसलिए जीत गया। Well, there you go. As Ajit said, a small glimpse of what we can expect from this show that's going to be coming on you 7:30, the start of this wonderful big tournament. So, Ajit, I think the questions are going to be one-on-ones. Yeah. If anybody wants to throw out something immediately right now, we can take one. All right. We'll take the questions individually. We're going to see you on the 7th evening, 7:30. As I said, entertainment has a new home right here. अरे बॉल दे रहे हैं, हमने क्या दे रहे, क्या
बॉल का है बॉल शिवानी मिल जाए ए तू क्यों ऊपर जा रहा है भाई हमसे तो ग्रुप का बटन है सामने सामने यो स्ट्रेट होता ही हो सामने सामने यो स्ट्रेट शिवानी यो स्ट्रेट प्रोफेसर प्रोफेसर सर बॉल होता है बड़ा चांगला है बॉल लेके गया सर इंडिविजुअली करते हैं उनको उधर करने तो हम लोग भाई बैकग्राउंड में से यार भाई यहाँ पे शिल्पा में भी यहाँ शिल्पा में निकले शिल्पा जी यहाँ पे शिल्पा जी सामने शिल्पा जी शिल्पा मैम राइट राइट ला शिल्पा मैम इकडे समोर शिल्पा मैम राइट साइड ला प्लीज थोड़ा राइट ला शिल्पा मैम राइट ला या क्या नाम भैया शिल्पा जी हाँ भैया वन मोर बहुत मुश्किल है और कॉमेडी करना बहुत जरूरी है बिकॉज दुनिया में इतने प्रॉब्लम्स है चीजें तो लोगों को हंसाना बहुत इम्पोर्टेंट है तो मुझे बहुत अच्छा मौका मिला लोगों को हंसाने का यू नो थ्रू प्रीति नीति ऑब्वियसली दे आर वेरी टैलेंटेड और बाकी सारे सारे आर्टिस्ट के बारे में मैं क्या कहूँ जैसे सुनील जी के बारे में तो मतलब शब्द ही नहीं है देन अली जी सुगंधा और ऑलवेज ऑलवेज आई थिंक मेरा एक मौका रह गया था उनके साथ काम करने का आज मुझे मेरा मौका पूरा हो गया तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये स्पेशली करते हुए आज कपिल सर भी थे कपिल देव थे हाउ वाज द फीलिंग विद द वर्किंग लेजेंड मैं ऑब्वियसली मैं भूल गई बोलना लेकिन मैं क्या बताऊं एक्चुअली अगेन शब्द ही नहीं है कि मुझे पहले यकीन ही नहीं हुआ कि मैं उनसे मिलूंगी और उनके साथ हम स्क्रीन स्पेस शेयर करेंगे सो ऑब्वियसली इज लेजेंड बहुत Is this challenging for you now? Actually, it's challenging. इसीलिए मेरे मुँह से कुछ निकल ही नहीं रहा था मैंने सारा रनिंग बिटवीन द विकेट्स और वॉट क्या क्या बोल दिया मुझे नहीं समझ में आया लेकिन ग्रेट आई थिंक आई एम एक्चुअली ब्लेस्ड शिल्पा आप कितना क्रिकेट को फॉलो कर रही हो क्या सवाल था क्रिकेट से ज़्यादा हम क्रिकेटियर्स को फॉलो करते हैं ना सो शिल्पा यू वर्क विद सलमान खान टुमारो सलमान खान की हीरिंग है केश की
मैं उनको हमेशा ऑब्वियसली बेस्ट विशेस तो दूंगी ही, और ये सब अगेन केसेस वैसेस ये बहुत छोटी सी चीज़ें होती हैं लाइफ में, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, और इस तरह के जो लोग हैं जो अच्छे इंसान हैं, अच्छे रियली गुड ह्यूमन बींग, उनसे ये सब कुछ दूर होना चाहिए, ये सब बेकार की चीज़ें हैं, और आई विश बहुत जल्दी सब ख़त्म हो जाएगा। आने वाले दिनों में शिल्पा क्रिकेट और कॉमेडी कैसे करेगी? वही है, वही मेरे सारे शिल्पियंस जो है स्पेशली, मैं उनके लिए ये कर रही हूँ कि मैं उन्हें हंसा सकूँ, और उन्होंने इतना प्यार दिया है, तो यही है। क्रिकेट लोगों को बहुत पसंद है, मतलब आफ्टर बिग बॉस 2020 IPL करना मतलब बहुत बड़ी बात है, और मुझे अच्छा लग रहा है बहुत। आपकी पसंदीदार IPL टीम कौन सी है? मेरी तो ऑब्वियसली मुंबई। नो शिल्पा, ऐसा कौन सा क्रिकेटर है जो आपको पसंद हो, और जैसे आपने कहा कि आप ज़्यादा फॉलो नहीं करती क्रिकेट को, लेकिन कौन सा ऐसा क्रिकेटर है जो आपका? सी सच बताओ, मुझे सारे क्रिकेटर्स पसंद है, मतलब ऐसे नहीं कि जो अच्छे खेलते हैं, ऑब्वियसली जो अच्छे खेलते हैं वो तो जैसे कुछ अच्छे आर्टिस्ट होते हैं वो अंडरलाइन हो जाते हैं, वैसे सारे क्रिकेटर्स मुझे, महेंद्र धोनी जी, फिर सुनील गावस्कर और कपिल देव जी को, मतलब हमने जब से क्रिकेट देखा है तब से उनको देखा है। सचिन तेंदुलकर के बारे में क्या बोलना, और अजहरुद्दीन जी बहुत अच्छे क्रिकेटर थे, मतलब जैसे मेरे भाई से मेरी बात होती है जो मुझे क्रिकेट का नॉलेज है, तो ही इज़ मैंने क्रिकेट खेला था, मैंने जैसे ही क्रिकेट मतलब बैट सामने वाले जो बॉलर था उसके मुंह पे मेरी बैट लग गई थी, उसके बाद मुझे किसी ने क्रिकेट खेलने के लिए बोला नहीं कि तुम क्रिकेट खेलो। तो आपको बैटिंग अच्छी लगती है, बॉलिंग अच्छी लगती है क्या? मुझे कॉमेडी अच्छी लगती है। थैंक यू। शाहरुख सर की लग रही पूरी तरह से। अच्छा? शाहरुख लग रहे हैं आप यार, ये तो बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट दे दिया आपने मुझे। मैं तो सिर्फ नकली करता हूँ, ये मुझे क्या बता रहे हो, लड़कियों को जाके बताओ ये। ओके सर, किस तरह की तैयारी है आपके शो की? नया शो है, काफी इंटरेस्टेड प्रोफेसर दिख रहे हैं आप। हाँ, मैं ये नया शो है जिसके अंदर क्रिकेट और कॉमेडी को आपस में मिलाया गया है, और कोशिश है कि क्रिकेट की जानकारी के साथ साथ जो मैचेस की जानकारी है उसके साथ साथ लोगों को हंसाया भी जाए, तो एक अपने आप में नया एक अनुभव होगा ऑडियंस के लिए। कितनी जानकारी बटोर ली आपने अब तक क्रिकेट से? क्रिकेट की मैंने कोई जानकारी नहीं बटोर ली अभी। जितनी आपको है, जितनी नॉर्मल हम लोग सब क्रिकेट फैंस हैं, इंडिया में तो बहुत पॉपुलर गेम है, तो हम लोग सब लोग क्रिकेट के दीवाने हैं, तो उस गेम के साथ एक क्रिकेट को इन्वॉल्व, कॉमेडी को इन्वॉल्व करके कोशिश है कि लोगों को हंसाएं। बचपन में तो सबकी वही मेमोरी है, मेरी भी मेमोरी है कि मैं कैच कर रहा था तो मेरी ऐसे दांत टूटा था, तो ये अभी भी ऐसा टेढ़ा है थोड़ा सा। और मैं डबवाली में रहता था छोटे, तो नाली में बॉल चली जाती थी, अब थोड़ा सा मुश्किल लगेगा उठाना, पर वहाँ से उठा लेते थे ऐसे एकदम से, फिर वापस फेंकते थे बॉल, तो छीने बीटे पड़ते थे, वो अलग तरह बट्टा बॉल मारते थे, वन टिप वन एंड होता था। आप लोग खेले हो केमिस्ट्री बहुत अच्छी थी आपकी और शिल्पा जी की। अच्छा, आपको बड़ा साइंस में नॉलेज है आपको, है बहुत ही अच्छा नॉलेज है। आपके नाम क्या है, आपका प्लेटफॉर्म क्या है, और टेलीविजन पर कपिल शर्मा का शो भी चल रहा है, तो क्या कहना चाहेंगे, कंपटीशन होगा कुछ शो के? तो कंपटीशन की कोई बात नहीं, जितने ज़्यादा लोग हम लोग मिलके लोगों को हंसाएंगे उतनी ज़्यादा लोगों की टेंशन कम होगी। बहुत ज़रूरत है इस देश को हंसी की, तो जितना ज़्यादा हंसेंगे उतना अच्छा है, सेहतमंद चीज़ है, बहुत अच्छी बात। सर, जो आपका कैरेक्टर है LBW, आपके नाम के फुल फॉर्म क्या है LBW की, आपके नाम? मैं जो कैरेक्टर जो मैं प्ले कर रहा हूँ, प्रोफेसर LBW लौंडा बठिंडे वाला। लास्ट क्वेश्चन प्लीज। करीमान देव है यहाँ पे, देव है वो शर्मा था, कि आप दोनों को साथ में काम करना चाहिए, दोनों भाई एक साथ मिलके काम करना चाहिए। हाँ जी, आपको नहीं लगता है एक साथ काम करना चाहिए? आप दोनों अच्छे हैं और पूरा देश एक साथ आपको चाहता है, आप दोनों को? मैं, मेरा बहुत सुखद अनुभव रहा है जब भी हमने जितना भी काम किया है, और कपिल बहुत ही टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं, बहुत लोगों को हंसाते हैं, और मैं उनकी अच्छी सेहत की कामना करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि वो इसी तरह हंसाते रहें, और ईश्वर ने चाहा तो ज़रूर हम लोग इकट्ठे काम करेंगे। सर, आपने बागी 2 देखी, आप भी पहले बागी का हिस्सा थे, बताना चाहोगे बागी 2 आपने देखी?
मैं कैसे देखूँ ना, मैं हूँ ही नहीं ना उसमें. मेरे टाइगर श्रॉफ, मैंने उनके साथ काम किया है और मेरे बहुत ही पसंदीदा एक्टर्स में से एक हैं. बहुत ही सुखद अनुभव रहा है मेरा उनके साथ काम करने का. तो बागी टू मैं अभी देख नहीं पाया, मैं आज या कल में ही जाऊँगा देखने के लिए. और बहुत अच्छा कर रही है फिल्म. मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं बागी मेकर्स को और बागी टू के सारे एक्टर्स को. सर ख़राब है तो कुछ बात नहीं. मेरी सिद्धार्थ से अभी बात नहीं हुई है मेरी, पर मुझे पता है कि अभी वो ठीक है, अच्छी हालत में. इन द सेंस काफ़ी रूमर्स उड़ रहे थे उनके बारे में, बट ही इज़ फाइन. सर जैसा आपने झलक तो देख ही लिया, दिस इज जियो धनाधन लाइफ. एंड मैं ये इजाबेला है, मैं अनाबेला है, मतलब सुगंधा है. हाँ मैं ये हाँ सॉरी बेला बेला. एंड हम अभी सिंपल बात करते हैं. बहुत अच्छे उनमें बात करने जाओ थी, बात बहुत लंबे हो जाते हैं. हम लोग चीयर गर्ल्स है, चीयर लीडर्स है. हम लोग यहाँ का नहीं है, हम लोग बहुत दूर रशिया से, रशियापुर से आए हैं. रशियापुर पता है? नियर फिरोजपुर. हम वहाँ से आए हैं और हम लोग यहाँ पे अपना करियर बनाने के लिए आए हैं, रोजी रोटी के लिए आए हैं. एंड वी गॉट चीयर्स करने का, बिकॉज रोज शाम को वहाँ अकेला चीयर्स करते थे, यहाँ सबके साथ चीयर्स करेगा. एंड इससे अच्छा अपॉर्चुनिटी हमारे लिए हो ही नहीं सकता है. यू नो इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है ये, जहाँ क्रिकेट का पहली बार मिश्रण हो रहा है ह्यूमर के साथ. And there will be bade bade diggaj log on this platform. We just met the legend Kapil Dev sir. And ek aur koi tha professor Ajib sir. I don't know his name. LBW? LBW. Yeah. What does LBW mean? Okay, Sugandha, aap bhi ek, jaise ki bataya ki cheerleader bhi likh rahi hai. Aur kin kin kirdar mein nazar aane wali hai isme? Mujhe ice cream zyada lag rahi hai mic ka. Ab bahut sare kirdar hai, new characters. Aur sabse pehle is baar मैं बॉय भी कैरेक्टर प्ले करूंगी, मतलब जैसे क्रिकेटर्स हैं तो मैं भी मेल क्रिकेटर्स बनी हूं. सो आई एम वेरी एक्साइटेड कि लड़का बनके कैसा लगता है. लड़की बनके तो देख लिया इन्होंने. मैं भी बहुत चाहता हूं लड़का बनके देखा. ये भी लड़का बने हैं, लड़का के लड़का के रोल करूँ. और मैं खड़ रहा है आप मुझे एज लड़का भी है, लड़का हूँ और मेल कैरेक्टर में भी देखेंगे. और हम दोनों एक अलग का कैरेक्टर पे भी काम करें उस पे, वो भी आप बहुत जल्दी देखेंगे. लेकिन हर बार अली गर्ल्स के किरदार में नज़र आते हैं, ऐसे कुछ स्पेशल, कुछ स्पेशल ही होता है हमेशा अली के साथ. लड़के हैं लेकिन फिर भी लड़की बनाते हैं. मेरे को नहीं मालूम. जियो धना धन वालों को जाके पूछो, क्रिएटिव वालों को पूछो. मैं ऐसे नहीं बोलते कि मेरे पास ऑफर आता है तो मैं बोलता नहीं है कि मेरे को लड़की बनाओ लड़की बनाओ. वो जो कैरेक्टर देते हैं उस कैरेक्टर में अगर कहीं पे ऐसा लगता है कि नहीं ये डेप्थ है, मस्ती है, रूम कितना है, आपको कितना रूम मिलता है ग्रो करने के लिए, कितना आप अलग करने की कोशिश कर सकते नहीं कर सकते, तो मैं एक्सेप्ट करता हूँ. ये नहीं है कि हाँ भाई लड़की का रोल है बस वही करो, बिल्कुल नहीं. आप बहुत जल्द, मैं सबको बता दूँ कि बहुत जल्द एज मेल भी आप मुझे देखोगे, बिग स्क्रीन पे भी देखोगे. और ये और थोड़ी देर में अभी आप रुकना, मैं मेकअप निकाल के आपके सामने एज मेल भी आऊँगा. मैं जब घर जाता हूँ तो मर्द बन के जाता हूँ. क्रिकेट की बात करें तो इस बार आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं, कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? देखो अभी ये 11th ईयर है और सब उलट पुलट हो गया बिल्कुल. गौतम गंभीर कोई और टीम के कैप्टन बन गए और वो सारा टीम आगे, बोलते हैं ना KKR के जितने प्लेयर्स थे वो किसी और टीम में चले गए, सनराइजर्स में कोई और है. तो आई थिंक अभी एटलीस्ट 5-6 मैचेस के बाद ही हम डिसाइड कर पाएंगे कि किसको सपोर्ट करें. डेफिनेटली सारी टीम, सी IPL इज़ अ फेस्टिवल, वो एक होता ना कि घूम फिर के सब हमारे ही है. पर ऐसा डेफिनेटली KKR थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है कि हाँ भाई का है तो थोड़ा सा उनको सपोर्ट करो. फिर बाकी सब उनके परफॉर्मेंसेस अभी नहीं बता सकते,
आफ्टर 5-6 एपिसोड्स। अली सर, एक शो से जुड़ने का एक रीजन आप बताएंगे तो कोई खास रीजन? क्रिकेट, टाइम फॉर मी क्रिकेट, डेफिनेटली क्रिकेट। क्रिकेट इज अ रिलीजन है हमारे यहाँ, आप सबको मतलब मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। एंड ये पहली बार ऐसा हो रहा है यू नो कि एक लाइव शो में, एक क्रिकेटिंग फेस्टिवल में ह्यूमर को मिक्स किया जा रहा है। सो पहले सीज़न में अगर आप उसका हिस्सा बनते हो तो इससे अच्छी बात क्या है, मतलब आई थिंक वी आर क्वाइट लकी टू बी अ पार्ट ऑफ इट। आप दोनों ने कपिल शर्मा के साथ काम किया है, कपिल शर्मा का शो भी ऑनर है और ये शो भी अभी बहुत जल्द आने वाला है, तो आपको लगता है कोई कंपटीशन होगा? क्योंकि ये शो जो है वेब प्लेटफॉर्म पे और वेब प्लेटफॉर्म इन दिनों बहुत अच्छा कर रहा है, तो आपको लगता है कोई कॉम्पिटिशन होगा शो के बीच में? सर वो ये अलग जोन है ऑल टुगेदर, क्रिकेट से रिलेटेड है, क्रिकेट का कहते हैं ना कि एक्स्ट्रा इनिंग्स के बीच में आ रहे हैं, वो ऑल टुगेदर एक, वो एक अलग डिफरेंट प्लेटफॉर्म है, दोनों के प्लेटफॉर्म अलग है, तो मुझे नहीं लगता कंपैरिजन होना चाहिए। यहाँ पर कपिल नहीं है लेकिन कपिल जी हैं, कपिल सर हैं यहाँ पर। लास्ट क्वेश्चन, कॉमेडी की बात हो रही है तो सिद्धार्थ जी जो अभी उन्होंने सिद्धार्थ सागर ने आके एक अपना एक कन्फेशन दिया है, उसके बारे में आपका एक ओपिनियन अगर कुछ आप दो। आई एम वेरी सॉरी, मैं आई डोंट नो हिम सो वेल, मैं आई हार्डली वर्क विद हिम, मैं उनको मतलब ऐसा मिला भी नहीं हूँ ज़्यादा, सो आई वोंट बी एबल टू कमेंट ऑन हिम, आई डोंट नो हिम, मैं उनको अच्छी तरह से जानता ही नहीं, तो मैं क्या बोलूँ उसके बारे में। मैंने सिद्धार्थ के साथ काम किया है और काफ़ी शो, मतलब आई थिंक उसका फर्स्ट छोटे में या बड़े में से हमने स्टार्ट किया था, और मेरे पार्टनर काफ़ी बार बने हैं वो, एंड इनफैक्ट कॉमेडी क्लासेस एंड बहुत सारे शोज़ में सिद्धार्थ इज़ अ वेरी गुड बॉय और बहुत ही फन लविंग एंड ही इज़ क्रेजी, मतलब कॉमेडी जैसे हम लोग पागलपन करते हैं वो भी बहुत पागलपन करता है। और अभी आई एम वेरी वेरी सैड, मैंने ट्राई भी किया था उससे बात करने के लिए बट उसका फ़ोन आउट ऑफ कवरेज था, बट आई रियली विश हिम गुड हेल्थ और बहुत जल्दी ही He'll be back in the form. मैम कुछ कारण है तो इसी का जो हमको जानकारी मिली, ड्रग्स ले रहे हैं? नहीं, I really don't know. Honestly, because we went to the press conference, वहाँ पे उनकी हालत बहुत काफ़ी ख़राब थी, पनवेल में है और उन्हें मेंटल असाइनमेंट में रखा गया था 2 महीने पहले, क्या मतलब काम ना मिलने के कारण हुआ है? नहीं, आई मुझे सच में इसके बारे में कुछ मालूम नहीं, बट क्योंकि हमने जब जब साथ में काम किया है तब तक ही ज़्यादातर हम इंटरेक्ट कर पाते थे, उसके बाद तो अपने अपने काम में सब बिजी हो जा रहे थे, तो पर्सनली मुझे कुछ मालूम नहीं है, बट आई एम वेरी श्योर दैट ही विल बी बैक इन द फॉर्म। सर दिल से दुआ है, मैं जितनी दुआएं करेंगे सलमान भाई के लिए वो कम है, एंड बस ये दुआ है कि वो सारी परेशानियों से, आफतों से, मुसीबतों से उनको निजात मिले, और बड़े दिल वाला है यार वो, ऊपर वाला अच्छा ही करेगा, स्वैग से रहे। एंड वन लास्ट थिंग, हम एज एन एक्टर स्पेशली थैंक्स करना चाहेंगे हमारे क्रिएटिव्स को, प्रीति नीति को, जिन्होंने इतना अच्छा बड़ा इनिशिएटिव लिया, हमें मौका दिया इसका पार्ट बनने के लिए, और क्योंकि हम लोग एक फैमिली हो चुके हैं, सो इतना फेथ है, इतना ट्रस्ट है, कि उनकी जजमेंट इतनी अच्छी है और वो इतना अच्छे से सब चीज़ें क्रिएटिवली इतने हाई लेवल पर ले जाती हैं, सो एकदम रियली थैंक्स टू बोथ ऑफ देम। Thank you. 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 Thank you